जो मैनू गलबात करके पता लग गया कि बहुत सारे पिंड यह जे ने जिथे लोग ना इधर जा सकते हैं ना बाहर निकल सकते हैं, घर दी छत्तां ते बैठे, उत्थे बच्चे भी होणगे ते ना राशन पहुँच रहा। तो जिहड़ा लोकां ने 92 सीटां दे के मैनू हैलीकॉप्टर दिता सी, उन्होंने मैं अज लोगों के हवाले कर लगे। मैं हैलीकॉप्टर जिहड़ा है वो इत्थे छड्डण लग्या, उहदे राहीं सारिਆਂ ਨੂੰ दुध पानी राशन DC साहब नूं मैं कहता जो चीज़ चाहिए है वो हैलीकॉप्टर पंजाब सरकार का जिहड़ा है वो लोगों वास्ते अवेलेबल है। मैं कार पे चल जूँगा, मेरा कोई नहीं, मेरी भी